दोस्तों अगर आपको भी जॉइंट सपोर्ट के लिए कोई सप्लीमेंट चाहिए, आप जिम जाते हैं या एक्सरसाइज करते हैं या नॉर्मली आपके जॉइंट्स में पेन रहता है, कट कट की आवाज आती है, तो आप चुलांतक वटी ले सकते हैं। ये बिल्कुल नेचुरल सप्लीमेंट है, इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं है। तो इसे आप लीजिए लंच या डिनर करने के बाद एक टैबलेट रोजाना पानी के साथ। ये आपके जॉइंट्स को सपोर्ट करेगा और आपको 2 महीने के अंदर विजिबल रिजल्ट्स मिलेंगे। प्राइस है इसका मात्र 900 रुपए और इसे कोई भी ले सकता है। आपके मम्मी पापा दादा दादी भाई बहन कोई भी इसे ले सकता है, इसका कोई नुकसान नहीं है। दोस्तों अगर आपको भी जॉइंट सपोर्ट के लिए कोई सप्लीमेंट चाहिए, आप जिम जाते हैं या एक्सरसाइज करते हैं या नॉर्मली आपके जॉइंट्स में पेन रहता है, कट कट की आवाज आती है, तो आप चुलांतक वटी ले सकते हैं। ये बिल्कुल नेचुरल सप्लीमेंट है, इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं है। तो इसे आप लीजिए लंच या डिनर करने के बाद एक टैबलेट रोजाना पानी के साथ। ये आपके जॉइंट्स को सपोर्ट करेगा और आपको 2 महीने के अंदर विजिबल रिजल्ट्स मिलेंगे। प्राइस है इसका मात्र 900 रुपए और इसे कोई भी ले सकता है। आपके मम्मी पापा दादा दादी भाई बहन